नमस्कार। शायर कतील शिफाई जी की ये मशहूर गज़ल है और इसको अपने तरीके से संगीतबद्ध करने की मैंने कोशिश की है और मेरा यह प्रयास यहाँ प्रस्तुत है। गज़ल का गायन शुरू करने के पहले आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस गज़ल में कुछ लफ्ज़ ऐसे थे जिनका मुझे पक्का मीनिंग मालूम नहीं था, तो मैंने वो अर्थ जानने की पहले कोशिश की और आपकी सुविधा के लिए उन चंद लफ्ज़ों का अर्थ मैं यहाँ पहले बता देना चाहता हूँ, सो दैट यू विल बी एबल टू एन्जॉय द लिरिक्स ऑफ दिस गज़ल इन ए मच बेटर वे। एक शब्द था जो मेरे लिए नया था, क्योंकि मेरी मातृभाषा मराठी है और मेरा उर्दू का जो ज्ञान है वो बस काम चला हुई है, आप समझ लीजिए। तो वो पहला शब्द था रकीब। रकीब का मतलब होता है राइवल, आपका प्रतिस्पर्धी। एक दूसरा शब्द था आशना। ये शब्द मैंने कुछ फिल्मी गानों में पहले भी सुना था, बट आई जस्ट वॉन्टेड टू कन्फर्म द मीनिंग। तो आशना का मतलब है आपका दोस्त। सबसे डिफ़िकल्ट जो मेरे को वर्ड लगा था इसमें वो था तर्क ए वफा, मतलब डिसलॉयल्टी इन लव, वफा को छोड़ देना। और एक चौथा शब्द जो मैंने आज तक पहले कभी सुना नहीं था वो था कहत। कहत मतलब सूखा, फैमिन। तो जब आप ये गज़ल अभी सुनेंगे तो प्लीज़ कीप इन माइंड द मीनिंग्स ऑफ दिस फोर वर्ड्स। रकीब यानि प्रतिस्पर्धी राइवल, आशना यानि दोस्त, कहत यानि सूखा या फैमिन, एंड तर्क ए वफा मतलब डिसलॉयल्टी इन लव। तो अब हम इसको शुरू करते हैं। पहले एक छोटा सा आलाप, इसलिए कि इस गाने की जो मेलोडी है उसमें मैं आसानी से घुल मिल जाऊं। दैट इज माय स्टाइल इन मेनी केसेस, नॉट ऑलवेज, बट कई बार मैं ऐसा करता हूं। सारे म प ध म प रे ग सारे नि सा म प ध ध नि प सा द नि प ध प रे ग सारे नि सा। गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे, गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे, गुजरूं जो उस गली से ठंडी हवा लगे, गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे, गुजरूं जो उस गली से ठंडी हवा लगे,
गुजरे दिनों की याद, मेहमान बन के आए किसी रोजगर वो शख्स, मेहमान बन के आए किसी रोजगर वो शख्स, उस रोज बिन सजाए मेरा घर सजा लगे, उस रोज बिन सजाए मेरा घर सजा लगे। गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे, गुजरूं जो उस गली से ठंडी हवा लगे, गुजरे दिनों की याद। मैं इसलिए मनाता नहीं वसल की खुशी, मैं इसलिए मनाता नहीं वसल की खुशी, मेरे रकीब की न मुझे बद्दुआ लगे, मेरे रकीब की न मुझे बद्दुआ लगे। गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे, गुजरूं जो उस गली से ठंडी हवा लगे, गुजरे दिनों की याद। वो कहत दोस्ती का पड़ा है कि इन दिनों, वो कहत दोस्ती का पड़ा है कि इन दिनों, जो मुस्कुरा के बात करे आशना लगे, जो मुस्कुरा के बात करे आशना लगे। गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे, गुजरूं जो उस गली से ठंडी हवा लगे, गुजरे दिनों की याद। और आखिरी शेर है, तर्क ए वफा के बाद ये उसकी अदा कतिल, तर्क ए वफा के बाद उसकी अदा कतिल, मुझको सताए कोई तो उसको बुरा लगे, मुझको सताए कोई तो उसको बुरा लगे। गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे, गुजरूं जो उस गली से ठंडी हवा लगे, गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे। इस गजल में जो अलग अलग शेर में अलग अलग आइडियाज हैं वो मुझे बहुत अच्छी लगी थी। पहली तो खैर सिंपल बात है, वेन आई गो डाउन मेमोरी लेन, मुझे ऐसा लगता है कि बड़ी ठंडी बरसात हो रही है, इट्स ए वेरी प्लेजेंट एक्सपीरियंस वो कहता है। और जब मैं उस गली से जाता हूँ, गली मतलब मेरी याददाश्त की गली, तो बड़ी ठंडी हवा मुझे वहाँ लगने लगती है।
और दूसरी जो आइडिया है दूसरे शेयर में वो भी बड़ी उम्दा है। वो कहता है कि जब वो मेरी माशूका मेहमान बन के मेरे घर में कभी आ जाती है तो और घर को सजाने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती, उस रोज़ बिन सजाए मेरा घर सजा लगे। वेरी ब्यूटीफुल आइडिया। एक तीसरी बात बड़ी प्रैक्टिकल सेंस की है, वो कहता है जब मेरे को कभी खुशी होती है मिलन की तो मैं वो जाहिर भी नहीं करता लोगों को, क्योंकि दुनिया बड़ी बेकार है। यू ऑलवेज हैव राइवल्स, प्रतिस्पर्धी रहते हैं, रकीब रहते हैं, और यदि उनको मेरी खुशी अच्छी नहीं लगी तो वो मुझे बद्दुआ भी देने में कम नहीं करेंगे। इसलिए आई नेवर टेल देम अबाउट माई हैप्पीनेस, मैं इसलिए मनाता नहीं वसल की खुशी मेरे रकीब की न मुझे बद्दुआ लगे। उसके बाद अगले शेयर में वो कहता है आजकल इतना दुष्काल है, इतना सूखा है अच्छे दोस्तों का, इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू फाइंड जेन्युइन फ्रेंड्स, कि यदि कोई भी रास्ते में दिखा आदमी अपनी तरफ हंस के देखता है तो अपने को लगने लगता है कि ये मेरा दोस्त हो गया है। वो कहत दोस्ती का पड़ा है कि इन दिनों जो मुस्कुरा के बात करे आशना लगे। और आखिरी जो है आइडिया आखिरी शेयर में वो मुझे भी थोड़ी सी मिस्टीरियस टाइप लगती है, मतलब शायर इसमें एग्जैक्टली क्या कहना चाहता है अपना अपना इंटरप्रिटेशन हम लोग इसमें कर सकते हैं। वो कहता है तर्क ए वफा के बाद ये उसकी अदा कतिल, कतिल मतलब उसने अपना नाम आखिरी में दिया है, उसकी ये अदा बड़ी मेरे को मिस्टीरियस लगती है डिसलॉयल होने के बाद भी, क्योंकि यदि मुझे कोई सताए तो उसको बुरा लगता है। एक्चुअली उसको बुरा क्यों लगना चाहिए, व्हेन शी हैज़ ऑलरेडी लेफ्ट मी, शी हैज़ बीन डिसलॉयल टू मी, फिर भी इट मीन्स इन सम कॉर्नर ऑफ हर हार्ट देर इज स्टिल लव फॉर मी और सिंपथी फॉर मी। ये मेरा अपना इंटरप्रिटेशन है, शायर का क्या इसमें एक्चुअली मतलब था वो शायर ही जाने, बट स्टिल इट्स ए ब्यूटिफुल गजल एंड आई रियली लाइक इट। वो कहत दोस्ती का पड़ा है कि इन दिनों जो मुस्कुरा के बात करे आशना लगे, जो मुस्कुरा के बात करे आशना लगे, गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे, गुजरूं जो उस गली से ठंडी हवा लगे, गुजरे दिनों की याद। एक शेर जो मुझे बहुत अच्छा लगा फिर से एक बार पढ़ लेता हूँ आपके सामने, क्योंकि आई हैव लाइक दिस गजल सो मच कि कितनी भी बार इसको गाऊँ मज़ा ही आता है। मैं इसलिए मनाता नहीं वसल की खुशी, मैं इसलिए मनाता नहीं वसल की खुशी मेरे रकीब की न मुझे बद्दुआ लगे। क्या बात है, मेरे रकीब की न मुझे बद्दुआ लगे, गुजरे दिनों की याद बरसती घटा लगे, गुजरू जो उस गली से ठंडी हवा लगे। धन्यवाद। आई होप यू लाइक माई एफर्ट। टेक केयर। थैंक यू।